अरे तू किसा नया डिस्ट्रिक्ट किसा और तू पढ़ तो रहे छोड़ा, जो भी तेरे पास किताब है। अरे क्या अंतर आ गया, नीम का थाना जिला था, अब 500 बठियो बठी ले जाए बेलती हो। तो पहले तो पढ़ते थे ना नीम का थाना सीकर, बस नीम का थाना ब्रिगेड में सीकर लिख दी। दूदू जयपुर में था, दूदू जयपुर में, बस बात खत्म। अरे के जयपुर ग्रामीण के शहर कहानी खत्म करी, के जोधपुर ग्रामीण के शहर कहानी खत्म करी, समस्या ही मिट्टी। अनूपगढ़ पहली जीके में दो जनों के नाम आता हो, पाछो कर दे गंगानगर पाछो, बस। तो कोई ज्यादा लंबा चौड़ी कहानी नहीं है, बस पढ़ते रहो, वो जो है वो किताबें पढ़ते रहो।